अगर आपको अनसुलझी मिस्ट्रीज पसंद है लेकिन स्पॉयलर्स से नफरत है तो आप इसे जरूर देखना चाहेंगे। एक ऐसे रेडियो स्टेशन की कल्पना करें जो बस हवा में गूंजता रहता है। UVB 76 में आपका स्वागत है। 1970 के दशक के आखिर से UVB 76, जिसे दी बजर भी कहा जाता है, रूस में कहीं से एक अजीब मोनोटोनस बज भेज रहा है। कोई म्यूजिक नहीं, कोई होस्ट नहीं, बस वो हिप्नोटिक ड्रोन दिन रात। लेकिन कभी कभी बजिंग बंद हो जाती है, केवल क्रिप्टिक आवाजों से बदलने के लिए जो नंबर या रशियन नाम पढ़ती हैं। डरावना है ना? कुछ लोग कहते हैं कि यह एक सीक्रेट मिलिट्री चैनल है, दूसरे लोग जासूसी नेटवर्क या कयामत के ट्रिगर के बारे में फुसफुसाते हैं, और दशकों बाद भी कोई भी असलियत नहीं जानता। फ्रीक्वेंसी अपनी जगह बदलती रहती है, इक्विपमेंट पुराना लगता है, लेकिन बज बस खत्म नहीं होता।